ऊंचे पहाड़ एक विशाल बांस के जंगल को पालते हैं। इसका हरा भरा विस्तार अलौकिक बादलों में ढका हुआ है। घने चंदवा से सूर्य की रोशनी छनकर आती है, जिससे जंगल के फर्श पर धब्बेदार छायाएं पड़ती हैं। पिंकी, एक युवा पांडा, बांस के डंठलों के बीच अकेला बैठा है। हरे समुद्र में एक अकेला व्यक्ति, वह बांस की टहनी चबाता है। उसके छोटे जबड़े लयबद्ध रूप से काम कर रहे हैं, शांतिपूर्ण स्वप्न में खोए हुए। उसकी निगाहें ऊपर उठती हैं, आकाश की ओर खिंची चली जाती हैं। उसकी काली, भावपूर्ण आंखों में मासूम आश्चर्य का भाव है। पिंकी अपने छोटे से घर में अकेली बैठी है। उसके चारों ओर शांत प्रत्याशा की दुनिया घूम रही है। वह आश्चर्य करता है। उसकी आंखों में जिज्ञासा की एक चिंगारी चमकती है। इस जंगल के परे क्या है? एक रोमांच की भावना उसके दिल को भर देती है। अज्ञात के ज्वलंत सपने चित्रित करती है। फिर भी एक झिझक की छाया बनी रहती है। उसकी आत्मा पर एक कोमल संयम। वह खोज के रोमांच और परिचित की सहजता के बीच फंसा हुआ है। घने आवरण के नीचे मीरा बहती नदी के पास बांस की टहनियों को तोड़ती है। उसकी हरकतें सटीक और उद्देश्यपूर्ण हैं। पिंकी दूर से देखती है। उसकी युवा आंखें जिज्ञासा से भरी हुई हैं। उसके होठों पर एक मौन सवाल बन रहा है। पिंकी के चेहरे पर अनिश्चितता झलकती है, जैसे वह देखती है उसके अंदर बेचैनी की भावना जागृत होती है। पिंकी का दिल उसकी छाती में धड़कता है। प्रत्याशा और आशंका का मिश्रण उसे पकड़ लेता है, क्योंकि वह मीरा को देखना जारी रखती है। सूर्य की रोशनी बांस से छनकर बहती नदी के पास जंगल के फर्श पर आ जाती है। मीरा ने अपना सिर घुमाया। उसका चेहरा एक कोमल, हार्दिक मुस्कान में बदल गया। मुस्कान गर्मी विकीर्ण करती है, जो उनके आसपास की शांत सुंदरता को दर्शाती है। पिंकी पास खड़ी सम्मान के भाव से अपना सिर झुकाती है। पिंकी ने अपना सिर झुकाया। शांत क्षण हवा में लटका हुआ है, जो अनकहे समझ और शांति से भरा है। बांस के जंगल पर एक तूफान उतरने से आसमान गहरा हो जाता है। तेज हवाएं जंगल के ऊपरी हिस्से से गुजरती हैं, ऊंचे डंठलों को झुकाती हैं। एक भयानक तूफान अपना कहर बरपाता है। बारिश चादरों में गिरती है। अराजकता के बीच अकेली मीरा उग्र तत्वों का सामना करती है। तूफानी आसमान के खिलाफ बांस के पेड़ हिंसक रूप से झूमते हैं। रात पिंकी के घर को घेर लेती है। उसके चारों ओर बांस का जंगल बेतहाशा झूम रहा है। बारिश की बौछारें पड़ रही हैं, जो पिंकी के दिल में उठ रहे तूफान को दर्शाती हैं। डर उसे जकड़ लेता है। एक ठंडा हाथ कसकर निचोड़ता है, लेकिन चिंता और भी तेज जलती है। उसकी आंखों में झिलमिलाती तूफानी रोशनी झलकती है, जो चिंता से छाया हुआ है। मीरा अकेली है। पिंकी फुसफुसाती है। उसकी आवाज हवा के खिलाफ मुश्किल से सुनाई देती है। तूफानी रात में पिंकी बांस के जंगल में जाती है। हवा एक पिशाचिनी की तरह चीख रही है। बारिश की मार से वह गीली जमीन पर फिसल जाती है। आगे का रास्ता खतरनाक और निर्दयी है। वह गिरती है। कीचड़ उसके कपड़ों पर लग जाता है, लेकिन उसका संकल्प अटूट रहता है। सांस लेने के लिए हांफते हुए पिंकी रुक जाती है। उसका सिलहूट घने बांस के डंठलों से घिरा हुआ है। तूफान उसके चारों ओर गरजता है। उसके भीतर के उथल पुथल को दर्शाता है, क्योंकि वह आगे बढ़ती है। हर कदम प्रकृति के खिलाफ एक संघर्ष है, जो उसकी अटूट दृढ़ता का प्रमाण है। बांस के जंगल की गहराई में एक गिरा हुआ पेड़ अंधेरे में पड़ा है। पिंकी घने पत्तों के बीच जीवन के किसी भी संकेत की तलाश में इलाके को स्कैन करती है। उसकी राहत की सांस उसके होंठों से निकलती है, क्योंकि वह आखिरकार विशाल ट्रंक के पास मीरा को देखती है। मीरा को कोई नुकसान नहीं हुआ लगता। उसकी उपस्थिति उदास रात में आशा की किरण है, लेकिन रास्ता अवरुद्ध है।
आगे का रास्ता गिरे हुए विशालकाय द्वारा अवरुद्ध है। बांस के जंगल में गहराई, अंधेरा राज करता है। एक गिरे हुए पेड़ का सिलहूट मंडराता है। पिंकी की आवाज रात में गूंजती है। एक अकेली पुकार शांति को भेदती है। मीरा चौंक जाती है। उसकी आंखें अचानक आश्चर्य से फैल जाती हैं। मीरा के चेहरे पर एक धीमी मुस्कान फैल जाती है। ठंडी रात में गर्माहट की किरण। उस साझा पल में पिंकी और मीरा को एहसास होता है कि वे अकेले नहीं हैं। उनके बीच एक मौन समझदारी गुजरती है। तूफान पीछे हट जाता है। बांस के जंगल से फुसफुसाहटों का निशान छोड़ जाता है। चांदनी अलग हुए बादलों से छलकती है, जो एक अलौकिक चमक बिखेरती है। पिंकी और मीरा बांस की गहराई से निकलती हैं। उनकी आकृतियां चांदी की रोशनी से घिरी हुई हैं। वे एक दूसरे के बगल में चलते हैं। उनके कदमों की आहट जंगल के फर्श पर नरम है। उनकी वापसी की शांत लय में अंकित एक साझा यात्रा। चांदनी घने चंदवा को भेदने के लिए संघर्ष करती है, क्योंकि पिंकी और मीरा एक बांस के जंगल से चुपके से यात्रा शुरू करती हैं। सपनों और डर की फुसफुसाहटें सरसराहट वाली पत्तियों के साथ आपस में जुड़ जाती हैं। उनकी आवाजें रात की शांति के खिलाफ नरम होती हैं। संकीर्ण पथ गहरा घुमावदार है। बांस के आलिंगन के हृदय में हर कदम के साथ साझा किए गए रहस्य प्रकृति की गंधों की एक सिम्फनी हवा को भर देती है। नम मिट्टी बांस की ताजा खुशबू के साथ मिल जाती है। उनकी उम्मीदें रात में गूंजती हैं। ऊंची टहनियों के माध्यम से कोमल हवा पर बहती हैं। धुंधली रोशनी में परछाइयां नाचती हैं। उनके रूप जंगल की गहराई में साझा किए गए सपनों की तरह क्षणभंगुर हैं। चांदनी ऊंचे बांस के पेड़ों से होकर गुजरती है। जंगल के रास्ते को नाचती छायाओं से रंगती है। हवा भारी है, नम मिट्टी और बांस की हरी सांस से सुगंधित। मीरा की कोमल मुस्कान उसकी आंखों में झलकती है, क्योंकि वह पिंकी को देखती है। उनके बीच एक मौन समझदारी होती है। तुम शांत हो, लेकिन तुम्हारा दिल बहुत मजबूत है, मीरा कहती है। उसकी आवाज रात में एक कोमल फुसफुसाहट है। पहली बार पिंकी की हंसी गूंजती है। शांत जंगल में शुद्ध आनंद की एक धुन, एक नई शुरुआत के रूप में ध्वनि धीरे धीरे गूंजती है, जो सरसराहट करते पत्तों के साथ मिल जाती है। पिंकी और मीरा बांस के जंगल से गुजरते हुए उनकी परछाइयां हरी टहनियों के बीच नाचती हुई धूप की किरणें छनकर आती हैं। उन्हें एक हिडन घाटी मिलती है, जिसकी शांत सुंदरता उनकी बढ़ती दोस्ती का प्रमाण है। ऊपर वे क्षितिज के नीचे डूबते सूरज को देखते हैं, जो आकाश को आग की लपटों में रंग देता है। एक शांत क्षण साझा किया गया, क्योंकि वे एक दूसरे के बगल में बैठे हैं, बांस के अंकुर खाते हुए, एक दूसरे की संगति में संतुष्ट हैं। बांस के पत्तों की कोमल सरसराहट उनके शांतिपूर्ण दिन को एक सुखदायक साउंड ट्रैक प्रदान करती है। पिंकी और मीरा की हंसी गूंजती है, क्योंकि धूप घने चंदवा से छनकर एक नई बांस घाटी में प्रवेश करती है। पन्ना डंठल उनके चारों ओर खड़े हैं, एक प्राकृतिक भूल भुलैया बनाते हैं, क्योंकि वे अपनी चंचल खोज शुरू करते हैं। हंसी हवा में भर जाती है, क्योंकि वे झूमते हुए बांस के बीच एक दूसरे का पीछा करते हैं। उनकी खुशी बेरोकटोक है। घाटी उनका खेल का मैदान बन जाती है। दोस्ती और युवा उत्साह का एक आदर्श दृश्य प्रकट होता है। ऊपर पिंकी और मीरा शांत मौन में बैठे हैं। उनके नीचे बांस का जंगल गर्म धूप में फैला हुआ है। एक शांत क्षण जब वे दृश्य का आनंद लेते हैं। सुनहरी रोशनी ऊंचे तनों से छनकर आती है, जो दृश्य को हरा और सुनहरा रंग देती है। प्रकृति का आलिंगन उन्हें घेरे हुए है, क्योंकि वे दिन की सुंदरता में डूब जाते हैं। सूर्य की रोशनी बांस के जंगल से छनकर नदी के किनारे पर पड़ती है, जहां पिंकी और मीरा शांति से बैठी हैं। पिंकी बांस की टहनी को संतुष्ट होकर चबाती है,
जिसकी ताज़ा खुशबू उनके आसपास की हवा में भर जाती है। मीरा ने पिंकी की नकल करते हुए बांस के स्वाद का आनंद लिया। पिंकी और मीरा के बीच एक कोमल नजर जाती है। उनकी आंखों में स्नेह झलकता है। उनके चेहरों पर गर्म मुस्कान खिलती है। बहती नदी के किनारे सादे आनंद का एक साझा क्षण। पिंकी अपने घर में अकेला बैठा है। कमरे में रात का अंधेरा छाया हुआ है। उसकी आंखों में खोई हुई सी उदासी है। वह किसी गहरी सोच में डूबा है। मीरा का चेहरा उसकी आंखों के सामने तैर रहा है। उसकी यादें उसे घेर रही हैं। उसके दिल में एक हलचल सी होती है। एक अनजानी भावना उसे बेचैन कर रही है। अचानक उसे एहसास होता है, ये सिर्फ दोस्ती नहीं, प्यार है। यह एहसास उसके चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कान ला देता है। प्यार की शुरुआत। मीरा के शांत घर के अंदर एक नरम दीपक एक कोमल चमक डालता है, जो उसकी अकेली आकृति को उजागर करता है। मीरा अकेली बैठी है, गहरी सोच में खोई हुई। उसकी निगाहें एक दूर के बिंदु पर टिकी हैं, जिसे केवल वह देख सकती है। समय ऐसा लगता है जैसे थम गया हो, क्योंकि वह अनकहे भावों से जूझ रही है। उसके हाव भाव में एक सूक्ष्म बदलाव एक आसन्न रहस्योद्घाटन का संकेत देता है। खामोशी केवल रात की धीमी आवाज से ही टूटती है। उसे एहसास होता है कि वह पिंकी से प्यार करती है। एक एहसास होता है जो उसके दिल की दुनिया को बदल देता है। धूप बांस से छनकर जंगल के फर्श पर आ रही है। पिंकी एक नाजुक फूल बढ़ाती है। इसकी पंखुड़ियां हरे रंग के खिलाफ जीवंत हैं। मीरा की आंखें थोड़ी चौड़ी हो जाती हैं। उसके गालों पर एक हल्का सा लाल रंग आ जाता है। वह फूल स्वीकार करती है। उसकी उंगलियां पिंकी से टकराती हैं। उनके बीच एक मौन संबंध बनता है। अनकहे एहसास खिलते हैं। बांस धीरे धीरे झूलता है, उनके कोमल आदान प्रदान का गवाह। मीरा के चलने पर घने बांस से धूप छनकर आती है, जिससे धब्बेदार छायाएं बनती हैं। मीरा ने पिंकी को कसकर गले लगाया। पिंकी मीरा के गले लगने से चौंक जाती है। पिंकी के चेहरे पर धीरे धीरे मुस्कान फैल जाती है। पिंकी गले लगाती है। सूर्य की रोशनी बांस के जंगल से छनकर पिंकी और मीरा के चेहरों पर पड़ती है, जो युवा आनंद से चमक रहे हैं। उनकी हंसी गूंजती है। एक मधुर धुन घने हरे डंठलों के माध्यम से हवा में बहती है। वे अविभाज्य हैं। उनके चारों ओर बांस की तरह मजबूत और लचीले बंधन से बंधे हैं। पिंकी और मीरा का बंधन शुद्ध, निर्विवाद दोस्ती का एक जीवंत चित्र है। वे हमेशा साथ रहेंगे। एक कोमल आवाज फुसफुसाती है, जो बांस के हृदय में उनके भाग्य को सील कर देती है। शाम ढलते ही पिंकी और मीरा बांस के जंगल के सामने सिलहूट में खड़ी हैं। आसमान को रंग से भरते हुए देख रही हैं। ढलते सूरज ने आकाश को आग के नारंगी और नरम लैवेंडर रंगों से रंग दिया, जो उनके ऊपर की ओर मुंह किए चेहरों में प्रतिबिंबित हो रहा था। एक साझा शांति का क्षण, जब वे प्रकृति के लुभावने तमाशे को उनके सामने प्रकट होते हुए देखते हैं। चमकीले रंग गहरे होते हैं, लंबी छायाएं डालते हैं और एक मार्मिक क्षणभंगुर स्मृति बनाते हैं। सितारों के आवरण के नीचे पिंकी और मीरा शांत बांस के जंगल में सांत्वना पाते हैं। रात का आकाश ऊपर टिमटिमाता है, जो बांस पर एक नरम चमक डालता है। अंतरंग रूप से बैठे, उनके सिलहूट ऊंचे तनों से घिरे हैं। शांत अंधेरे में वे खगोलीय विस्तार के नीचे एक शांत क्षण साझा करते हैं। घने बांस के जंगल से धूप छनकर पिंकी और मीरा को रोशन करती है। पिंकी और मीरा बांस की टहनियों को कुतरते हैं। उनके चेहरे संतुष्ट हैं। हरा बांस अंतहीन रूप से फैला हुआ है, जो उनके भोजन के लिए एक शांत पृष्ठभूमि है। वे एक शांत क्षण साझा करते हैं, जो हमेशा अपनी साधारण खुशी से बंधे रहते हैं। जंगल फुसफुसाता है रहस्य, क्योंकि पिंकी और मीरा एक साथ खाते हैं। घने बांस से धूप छनकर आती है,
जिससे पिंकी और मीरा हाथ में हाथ डालकर पथ पर चलते हैं। हवा बांस के पत्तों की सरसराहट फुसफुसाहट से भरी है, जो उन्हें घेरने वाली प्रकृति का एक सिम्फनी है। उनके कदम हल्के हैं, पन्ना वन में गहराई से यात्रा करते हुए आशा से भरे हुए हैं। एक नई शुरुआत उनका इंतजार कर रही है, जो बांस के जंगल की नरम हरी चमक में नहाया हुआ है।